Hello students, myself Rakesh Mishra. In this video lecture I will describe you classification of immunity for class 12 chapter 8 human health and diseases. In previous live classes I have described you the properties of immunity definition and the concept of immunity, that is over in previous video lecture. Simple term, simple concept of immunity is the disease resistant ability. But the broad definition of immunity may be, immunity can be defined as the capacity of living being by which they able to fight against foreign biological or non-biological agent that causes the disease. It means our body without any medicine, without any proper treatment, able to fight against diseases. But what are the role of medicine in our body? They only reduce the key symptoms that appears during the infectious period. In this video lecture, I will describe you how many types of immunity. In previous video lecture, I have also described you many types, not no any foreign agents. That is, there is no any foreign agents available in our body, but our body also able to reject the own self. That means the autoimmunity. And many kinds of example I have also provided you in previous video lecture. In classification of immunity, the basic key concept of classification of immunity means types of immunity. Immunity का जो चर्चा है इस समय बहुत तेज है. इस समय immunity का जो हमारे बीच में बात चल रहा है वो सब बहुत कॉमन सी बात हो गई. आई होप टर्म आते ही कि immunity क्या होता है आपके दिमाग में जरूर आ गया. वहां ये वायरस से लड़ रहा है, कोरोना वायरस से आदमी तमाम परेशान है, ठीक है. तो इम्यूनिटी कोई बड़ी बात नहीं है समझना, बस उसके कॉन्सेप्ट को समझना, क्या हमारे सिलेबस में वो समझना, और क्या एक बायोलॉजी का स्टूडेंट समझ सकता है, कैसे एक्सप्लेन कर सकता है कोई पूछे तो, वो चीज ही जानना ही बायोलॉजी. बाकी तो सबको पता है कि इम्यूनिटी मतलब डिजीज से फाइट करने की एबिलिटी, हमारे पास एबिलिटी है. और पूरा सिस्टम हमारी बॉडी का, डिफरेंट पार्ट हमारे बॉडी के अलग अलग कंपोनेंट से फाइट कर रहे हैं, कोई बैक्टीरिया से, कोई पैथोजन से, ठीक है, कोई वायरस से, ठीक है. उस तमाम तरह के पैथोजन से लड़ने की एबिलिटी हमारे बॉडी के अंदर अगर आ गई है, हमारी बॉडी क्या हो गई, इम्यून हो गई. और वो कैपेसिटी बोलते हैं इम्यूनिटी, कैपेसिटी इम्यूनिटी. अभी आते हैं क्लासिफिकेशन पे. बेसिकली टू टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी फाउंड इन अवर बॉडी, दैट इज अवर बॉडी. इफ यू कैटेगराइज होल इम्यूनिटी इन अवर बॉडी देन देयर आर बेसिकली टू टाइप्स. फर्स्ट इज innate immunity. First immunity is innate immunity and second is acquired immunity. Innate immunity and acquired immunity are two basic type of immunity. Innate immunity that we gain before birth, it means it is the property of normal human being. It means the immunity that develop during the embryonic stage, it means this is by birth immunity. The innate immunity means by birth immunity. This is the by birth immunity. By birth immunity, immunity that available before birth and after birth it is also available. So the immunity that available by birth is known as innate immunity. And immunity that develop in our body during the life span, जो हमारे लाइफ स्पेन में हम पैदा होने के बाद और पूरे लाइफ स्पेन में जो गेन करते हैं उसको कहते हैं acquired immunity. Acquired means gain होता ही, ठीक है, during life span के दौरान जो हमको immunity मिलता है उसको बोलते हैं acquired immunity, ठीक है. उधर कर दे रहे थोड़ा सा आपको दिखेगा. तो ये दो तरह की इम्यूनिटी, आई होप आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा. इननेट इम्यूनिटी, एक्वायर्ड इम्यूनिटी. इननेट इम्यूनिटी दैट डेवलप बाय बर्थ, दैट इज अवेलेबल इन ह्यूमन बीइंग बाय बर्थ. एक्वायर्ड इम्यूनिटी दैट डेवलप इन अवर बॉडी ड्यूरिंग द लाइफ, ठीक है. इननेट इम्यूनिटी, इननेट इम्यूनिटी में भी it is also known as, the innate immunity is also known as
नॉन स्पेसिफिक और कॉग्निटिव डोमेन। अभी पहले आप स्पेसिफिक समझेंगे नहीं तब तक नॉन स्पेसिफिक नहीं समझ में आएगा। जब तक आपको मेटल का डिफिनेशन या मेटल का फीचर्स नहीं मालूम है, नॉन मेटल आप नहीं एक्सप्लेन कर पाए। ठीक है, तो पहले आप स्पेसिफिक समझिए, और वो कैटेगरी आती है आपकी एक्वायर्ड में ही। ठीक, एक्वायर्ड भी आते हैं, लेकिन एक्वायर्ड एबिलिटीज लोग हैं स्पेसिफिक। एक्वायर्ड एबिलिटीज लोग हैं स्पेसिफिक और इट इज नोन एज एडॉप्टिव इम्यूनिटी। एक्वायर्ड एबिलिटीज नोन एज एडॉप्टिव। क्वेश्चन जो पूछता है बोर्ड में वो उन दोनों के लास्ट वाले पैरा को लेकर के लास्ट वाले वर्ड को पूछता है। मतलब जस्टिफाई द स्टेटमेंट व्हाट इज व्हाई द एक्वायर्ड एबिलिटी कार्ड स्पेसिफिक। और कभी कभी ऐसे पूछता है जस्टिफाई द स्टेटमेंट व्हाई द एक्वायर्ड इम्यूनिटी कार्ड एज एडॉप्टिव इम्यूनिटी। पहले हम समझते हैं एडॉप्टिव इम्यूनिटी क्या होता है और वो एक्वायर्ड इम्यूनिटी के केस में ही क्यों होता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यू आर लिविंग इन यूपी एंड फॉर एनी पर्पज यू मूव टू द जम्मू कश्मीर। वेन यू मूव इन द एरिया ऑफ जम्मू कश्मीर देन वॉट हैपन्स, लिसन, आफ्टर सम टाइम यू विल सफर विद द स्नीजिंग कफिंग ड्यू टू द कोल्ड एंड चिल्ड एनवायरमेंट। बट ड्यूरिंग द डे बाई डे ड्यूरिंग द लाइफ स्पेन एंड ड्यूरिंग द स्पेंड ओवर अ वीक और ओवर अ मंथ दिस प्रॉब्लम इज गॉन आउट। यहां क्या हुआ, आपकी बॉडी में वहां के एनवायरमेंट के लिए एक स्पेशल टाइप की इम्यूनिटी डेवलप हो गई। पहले से नहीं थी, पहले से होती तो आप कश्मीर या कहीं कन्याकुमारी कहीं भी जाते तो आपको प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन आप यूपी से जम्मू कश्मीर में ट्रांसफर हुए और आपको स्नीजिंग कफिंग शुरू हो गया। इसका रीजन या क्या था कि आपके अंदर की इम्यूनिटी वहां के एनवायरमेंट को के लिए एडॉप्टेड नहीं थी। और वहां पे क्या होगा, धीरे धीरे आपकी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो गई, तो कॉमन कोल्ड का वायरस जो आपकी बॉडी में वीक पॉइंट हो गई अटैक कर गया था वो बाहर हो गया। अब आपको सर्दी जुकाम होगा, कुछ नहीं हो रहा। सीधी सी बात है, एक और एग्जाम्पल ले रहे हैं, कोरोना जब स्टार्ट में था तो बहुत ज्यादा खतरनाक था, काफी लोग उससे मरे थे, काफी लोगों में भय था। और धीरे धीरे वो जैसे ही टाइम पास हो रहा है, हमारी बॉडी भी कोरोना को लेकर के टाइम पास कर रही है। ठीक है, क्यों, क्योंकि हमारी बॉडी अब उसको लेकर के अडॉप्टेड हुई, अब वो समझ गई है कि उसके लिए कौन सी एंटीबॉडी बॉडी में बना, वायरस के लिए कौन सा वेपन बनाना वो समझ गई। अटैक होते ही वो वेपन बनाना शुरू कर देती है, तो इस वजह से ये इम्यूनिटी कहलाती है एडॉप्टिव। क्योंकि वो एडॉप्टेशन, किस एडॉप्टेशन, एडॉप्टेशन का मतलब ये नहीं कि मछली पानी में, तो हैबिटेट एडॉप्टेशन होता है, मछली पानी में रहती है तो गिल्स एडॉप्टेशन है, कैमल डिजर्ट में रहता है तो उसकी जो कुबड़ है जैसे हम बोलते हैं वो उसका एडॉप्टेशन है, पैर उसका एडॉप्टेशन है। लेकिन यहाँ डिजीज एडॉप्टेशन की बात करें तो आप पैथोजन के लिए भी एडॉप्टेड हो जाते हैं कभी कभी, तो वो एडॉप्टेशन इसलिए होता है क्योंकि हम बार बार बीमार पड़ते हैं तो हमारी बॉडी उस बीमारी को समझ जाता है, उस पैथोजन को समझ जाता है। ठीक है, तो लिखेंगे कॉपी में कि एज वी नो दैट ड्यूरिंग द एक्वायर्ड इम्यूनिटी आवर बॉडी गेट एडॉप्टेड विथ द पैथोजेनिक इन्फेक्शन। आवर बॉडी गेट एडॉप्टेड विथ पैथोजेनिक इन्फेक्शन इवन टू ईच टाइम ऑफ अटैक ऑफ पैथोजन। So that acquired immunity is actually called as adaptive immunity. Adaptation, adopted होते होते हमारी body particular pathogen के लिए adopted हो जाती है। जैसे हम एक simple सा disease ले लें, pox, pox के medication की जरूरत ही नहीं पड़ती है। सीधी सी बात दिमाग में बैठा लीजिए, किसी के हम pox से साफ सफाई करते हैं, कोई medicine नहीं, ठीक। Reason क्या है, रीजन है हमारी बॉडी पॉक्स के लिए एडॉप्टेड है, और वो पहले से बाय बर्थ हमारे बॉडी में अंदर कुछ ऐसा था नहीं जो पॉक्स से लड़ पाता, नहीं, हमारी बॉडी को एक बार पॉक्स के वायरस ने अटैक किया, हमारी बॉडी समझ गया, रिस्पॉन्स दिया, समझ गया, दूसरी बार आपको पॉक्स नहीं होगा। रीजन क्या है, आपकी बॉडी लाइफ टाइम में दूसरी बार अटैक के दौरान पहली बार अटैक के समय ही वो समझ गई थी कि
अगली बार वायरस का अटैक होगा तो कैसे लड़ेंगे, पहली बार समझ नहीं पाए थे, अगली बार में समझ गए। कोरोना का पेशेंट सेकेंड टाइम जो वेव्स है, हालांकि चांस कम है, लेकिन सेकेंड टाइम वेव्स में जल्दी ठीक हो जाता है। तो ये आपका हो गया एडॉप्टिव। और बाई बर्थ की मैं बात करूं, बाई बर्थ में हमारी बॉडी में ऐसा कुछ भी नहीं होता है जिससे हम किसी भी एडॉप्टेशन को गेन कर सकते। अचानक से होने वाले किसी इन्फेक्शन को अगर हम झेल लेते हैं एडॉप्टेशन, और हमारी बॉडी में ऐसा कुछ होता है। ठीक है, इसको नॉन स्पेसिफिक और इसको स्पेसिफिक क्यों बोलते हैं? लिसन, बाई बर्थ हमारी बॉडी में क्या रहता है? लीवर, किडनी, ठीक है, सपोज दैट मैं स्प्लीन की बात करूं, ऑर्गन ही रहते हैं। ऑर्गन ही हमारे बॉडी में बाई बर्थ रहता है। और ऑर्गन जैसे मान लो स्किन है, अगर यहां से कोई पैथोजन हमारी बॉडी के अंदर नहीं जा पा रहा है तो हमारा स्किन क्या उसके लिए एक इम्यून सिस्टम का काम करता है। इम्यून सिस्टम का मतलब ये नहीं कि किसी पर्टिकुलर पैथोजन को मार देना, किसी पर्टिकुलर पैथोजन को रोक देना भी एक तरह का प्रोटेक्शन होता है, एक तरह का क्या है, फाइट करने की एबिलिटी होती है, तो वो क्या है, एक तरह का इम्यूनिटी हो गया। तो स्किन हमारे बॉडी बाई, हमारे बॉडी में बाई बर्थ ही है। ठीक है, तो वो ये स्किन किसी पर्टिकुलर पैथोजन को नहीं रोकेगा। ऐसा नहीं कि ये स्किन यहां से फंगस अंदर जा रहा है तो फंगस को रोकेगा, बैक्टीरिया को नहीं रोकेगा, ऐसा नहीं। तो स्किन क्या हो गया, ये नॉन स्पेसिफिक। स्पेसिफिक का मतलब जब तक आप समझेंगे नहीं, एज लाइक द नॉन एडॉप्टिव का मतलब जब तक आप समझ, जब तक अब अगर आप एडॉप्टिव का समझ गए तो नॉन एडॉप्टिव का भी समझ लेंगे। ठीक है, तो पहले स्पेसिफिक का समझ लें। जैसे हमारी बॉडी में कोई इम्यूनिटी अगर किसी पर्टिकुलर स्पेशल पैथोजन के लिए डेवलप हो रही है तो वो लाइफ स्पेन में ही डेवलप होगी, क्योंकि हमारी बॉडी में जो बाई बर्थ अवेलेबल है वो ये नहीं देखेगा कि हम किससे फाइट कर रहे हैं, वो सबसे फाइट कर रहे हैं। जैसे मैं बात करूं कि हमारी अपनी बॉडी का आप स्प्लीन है, स्प्लीन हमारी बॉडी का एक इम्यूनिटी का पार्ट है जो बैक्टीरिया को ट्रैप करता है, पैथोजन को ट्रैप करता है, वायरस को ट्रैप करता है और उसको किल करता है। तो ट्रैपिंग के दौरान ये नहीं जानेगा कि हम किसको ट्रैप कर रहे हैं, निमोनिया के बैक्टीरिया को ट्रैप कर रहे हैं, टाइफाइड के बैक्टीरिया को ट्रैप कर रहे हैं, या टिटनस के बैक्टीरिया को ट्रैप कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। उसका काम है पकड़ना, ट्रैप करना। हमारी बॉडी में जो स्किन है बाहर बाहर, वो एक इम्यूनिटी का बैरियर क्रिएट करता है। हमारी बॉडी में स्किन भी एक इम्यून सिस्टम का पार्ट है, आगे बताएंगे। बट ये जान लो कि जब हमारी बॉडी में स्किन एक बैरियर का काम करेगा, इम्यूनिटी हमारी बॉडी को प्रोवाइड करेगा, तो ये नहीं समझेगा कि हम किससे फाइट कर रहे हैं, वो सबसे फाइट करेगा, इसलिए ये नॉन स्पेसिफिक होता है। बट इन केस ऑफ स्पेसिफिक इम्यूनिटी दैट डेवलप फॉर अ पर्टिकुलर स्पेशल टाइप्स ऑफ पैथोजन। फॉर एग्जाम्पल, आपके बॉडी में मैंने बताया कि पॉक्स के लिए फाइट करने की जो एबिलिटी डेवलप हुई है वो ड्यूरिंग द लाइफ स्पेन डेवलप हुई है, और वो एंटीबॉडी जो पर्टिकुलर पॉक्स के वायरस को किल करेगा वो दूसरे किसी पैथोजन को, ऐसा नहीं कोरोना के वायरस को किल कर देगा, ऐसा कुछ नहीं। बाई चांस अगर आपकी बॉडी में कोरोना का वायरस अटैक कर गया तो आपकी बॉडी कोरोना के लिए जो एंटीबॉडी या इम्यूनिटी बनाएगी वो दूसरे किसी पैथोजन से नहीं फाइट करेगी, इसलिए हमारी बॉडी में मल्टीपल टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी पड़ी हुई है। और वो जितनी भी इम्यूनिटी है उसको कैटेगराइज करें तो स्पेसिफिक वो जितनी भी स्पेसिफिक इम्यूनिटी है वो हमारी लाइफ स्पेन में ही गेन हुआ। क्लियर है? सो इम्यूनिटी दैट गेन इन आवर लाइफ आर एक्चुअली स्पेसिफिक। वो ये नहीं चेकआउट करेगा कि हम कोरोना से लड़ सकते हैं तो किसी और वायरस से क्यों नहीं, वो एकदम साफ उससे लड़ेगा ही, वो पार्टिकुलर एक एक वायरस के लिए, एक एक बैक्टीरिया के लिए स्पेसिफिक होता है। जबकि हमारे बॉडी में बाई बर्थ जो भी ऑर्गन सिस्टम या कोई भी ग्लैंड या कोई भी एंजाइम या कोई भी कुछ भी हमारे बॉडी में जो बाई बर्थ अवेलेबल है वो एक्चुअल में क्या है, वो नॉन स्पेसिफिक है, किसी एक पैथोजन के लिए नहीं, सबके लिए। सो आई होप योर कॉन्सेप्ट रिगार्डिंग नॉन स्पेसिफिक एंड स्पेसिफिक इम्यूनिटी क्लियर। सो हाउ कैन यू जस्टिफाई द स्टेटमेंट्स, द एक्वायर्ड इम्यूनिटी इज नोन एज नॉन स्पेसिफिक, एक्वायर्ड इम्यूनिटी इज नोन एज स्पेसिफिक इम्यूनिटी बिकॉज इम्यूनिटी दैट वी गेन ड्यूरिंग आवर लाइफ स्पेन इज डेवलप फॉर अ पर्टिकुलर पैथोजन, फॉर अ पर्टिकुलर डिजीज, दैट्स वाई द इम्यूनिटी दैट डेवलप ड्यूरिंग द लाइफ स्पेन इज नोन एज स्पेसिफिक एंड एडॉप्टिव। दोनों का कॉन्सेप्ट अलग अलग है। इसी वीडियो की शुरुआत में एडॉप्टिव का भी मैंने बताया था और अब स्पेसिफिक हो, ठीक है, बहुत आसान है लर्न करना। और ये नॉन स्पेसिफिक भी होते हैं और कॉग्निटिव का मतलब बाई बर्थ होता है, इसका कोई स्पेशल मतलब नहीं, जस्टिफिकेशन टाइप करना।
ठीक है। आई होप आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग ओनली स्पेसिफिक एंड एडॉप्टिव देन मेक योर क्वेश्चन इन नेक्स्ट लाइव क्लासेस और इन पुट योर क्वेश्चन इन कॉमेंट बॉक्स। आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन यू इन योर इजी लैंग्वेज लेटर। इन नेक्स्ट वीडियो लेक्चर आई विल डिस्क्राइब यू द टाइप्स ऑफ इननेट एबिलिटी टिल देन यू शुड मेक योर नोट्स रिगार्डिंग द इम्यूनिटी एंड एक्वायरमेंट। थैंक यू।